बड़ी खबर आपको बता दें, जहरीले कफ सिरप से छिंदवाड़ा बैतूल में 16 बच्चों की मौत हो गई है। किडनी फेल होने से मासूमों की जान गई। वहीं सीएम ने इस मामले पर सख्त कार्रवाई की है। ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को पद से हटाया गया। वहीं 3 अफसर शोभित कोस्टा, गौरव शर्मा और शरद जैन हुए सस्पेंड। आपको बता दें, फूड एंड ड्रग कंट्रोलर का चार्ज दिनेश श्रीवास्तव को दिया गया है। सरकार ने SIT टीम गठित की है, जांच जारी है। इसके अलावा 2 और सिरप में पाया गया खतरनाक केमिकल डाइथिलीन ग्लाइकॉल। आपको बताएं, रिलाइफ और रिफ्रेश TR सिरप पर रोक लगाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। वहीं दोनों जहरीले सिरप गुजरात में बने थे। इसके अलावा CM मोहन यादव ने पीड़ित परिवारों से मुलाकात की है। बड़ी खबर आपको बता दें, जहरीले कफ सिरप से छिंदवाड़ा बैतूल में 16 बच्चों की मौत हो गई है। किडनी फेल होने से मासूमों की जान गई। वहीं सीएम ने इस मामले पर सख्त कार्रवाई की है। ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को पद से हटाया गया। वहीं 3 अफसर शोभित कोस्टा, गौरव शर्मा और शरद जैन हुए सस्पेंड। आपको बता दें, फूड एंड ड्रग कंट्रोलर का चार्ज दिनेश श्रीवास्तव को दिया गया है। सरकार ने SIT टीम गठित की है, जांच जारी है। इसके अलावा 2 और सिरप में पाया गया खतरनाक केमिकल डाइथिलीन ग्लाइकॉल। आपको बताएं, रिलाइफ और रिफ्रेश TR सिरप पर रोक लगाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। वहीं दोनों जहरीले सिरप गुजरात में बने थे। इसके अलावा CM मोहन यादव ने पीड़ित परिवारों से मुलाकात की है।